कोलगेट मैक्स फ्रेश में बा आईसी कूलिंग क्रिस्टल्स जे दिला मैक्सिमम फ्रेशनेस। कोलगेट मैक्स फ्रेश। अब आने वाला है शादियों का सीजन और आप भी बजट में कोई स्नीकर लेना चाहते हैं तो रेट अरे बोली कि 5 मिनट रहते तो आपको मिठाई खिलाते इस पर। अरे नहीं हमको काजू बर्फी खाया। कहाँ का दिया। अब हम सोचे मम्मी कि 30 तारीख के बाद से अगर हम ड्यूटी जाएंगे तो कभी तुम के लिए अंडा रोल ला देंगे, कभी अगला दिन पापा के लिए चाउमीन ला देंगे। हम लोगों का हम नहीं खाएंगे भाई, बीमारी हमरा ने धराना। किस तरह का बात करना कल से शुरू कर। वो तो बोली करने से शुरू कर 30 तारीख। कभी राजवा के लिए ला देंगे नीचे, हमेशा तो लाभे कर देंगे। राजवा बोला भैया एगो चिप्स ला, बड़े चिप्स के भंडारे ला देंगे। कब शुरू दिन एक दिन बाद में बोला भैया कुछ चटर पटर खाने मन कर रहा है। कहाँ आया? एगो इसको पिटोस